क्या आपको पता है ऑक्टोपस के पास 3 दिल होते हैं। 2 दिल उसके गिल्स को ब्लड पंप करते हैं और 1 दिल बाकी के बॉडी पार्ट्स को। और ये भी इंटरेस्टिंग है कि जब ऑक्टोपस तैरा, उसका तीसरा दिल काम करना बंद कर देता है। फैक्ट नंबर 2, आपके ब्रेन का वेट 1.4 किलोग्राम के आसपास होता है और ये आपके बॉडी का सबसे ज्यादा एनर्जी कंज्यूम करने वाला पार्ट है। इनको बॉडी की टोटल एनर्जी का 20% कंज्यूम करना पड़ता है और हर दिन आपके ब्रेन में 70,000 से ज्यादा थॉट्स आते हैं। ऐसे हाई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए सब्सक्राइब